वेलकम बैक गाइस। आप देख सकते हो जैसे कि दोनों क्रेन और सब कुछ लगा हुआ है, सब ट्रसेस ऊपर चढ़ चुके हैं, हर कुछ चल रहा है, सब सही से हो चुका है, पूरा कैंची वगैरह सब ऊपर चढ़ चुका है। लेकिन ये देखिए ना, ये क्रेन अभी तक जैसे बिग बॉस में तानिया मित्तल नाटक कर रही है वैसे ये भी कर रही है। देखो, आपको विश्वास नहीं है ना, अभी दिखाता हूँ, रुकिए। देखो इसका ढाला कैसे खुला है, अभी तक ये सुन ही नहीं रही है, वैसी बक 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 कर रही है। देखिए सर, देख।